एक छोटे से गांव में एक दादी माँ रहती थी। उनका एक कबूतर था जो सबसे अलग था, बहुत मेहनती और समझदार। दादी माँ के पास ज्यादा पैसा नहीं था, लेकिन सपने बड़े थे। उन्होंने एक दिन कहा, काश हमारे पास इतना धन होता कि सबकी मदद कर पाते। कबूतर ने सुना और उसने सोचा, मैं अपनी दादी के लिए कुछ भी कर सकता हूं। हर सुबह कबूतर उड़ाता, कभी शहर जाता, कभी जंगल, कहीं से दाने, कहीं से लकड़ी और कभी छोटी छोटी चीजें ले आता। वह एक दिन में 10 लोगों का काम करता। धीरे धीरे दादी माँ का घर भी सुंदर हो गया और लोग उनके घर मदद मांगने आने लगे। फिर एक दिन गांव के लोग हैरान रह गए। वह छोटा कबूतर अब एक बहुत बड़ा, ताकतवर कबूतर बन गया था। उसके पंख चमक रहे थे जैसे सोने के हों। दादी माँ ने मुस्कुरा के कहा, मेहनत कभी बेकार नहीं जाती। और फिर दादी और कबूतर रोने लगे, अपने सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक।